अस्सलाम वालेकुम जी। चले तो आज बनाते हैं तड़के वाली दाल। ये मैंने दाल भिगो के रख दी थी, तकरीबन इसको 1 आवर हुआ था कि मैंने इसको भिगोई थी। और इसको पहले 2-3 पानी से मैंने धो लिया था ताकि ये बिल्कुल साफ़ सुथरी हो जाए। फिर जी इसको आप 1 आवर के लिए भिगो के रख दिया था। उसके बाद अब हम इसको पकाने की तैयारी करेंगे। बिल्कुल झटपट से बन जाती है। आपने क्या करना है कि बस एक कढ़ाई लेनी है, उसमें आपने ये सारी दाल डाल देनी है और जितनी भी दाल थी जिसकी साथ उसको भी साफ़ कर लेना है। और फिर ये मसाले जात आपकी अपनी मर्ज़ी है, जितने मसाले आप जो से भी डालने चाहें। मैं ये सिर्फ 3 मसाले डालूँगी क्योंकि मेरे घर में बच्चे हैं खाने वाले, तो मैं बहुत स्पाइसी भी नहीं रखूँगी। और ये डाल के उसके बाद आप पानी डाल दें। पानी आप डालें तकरीबन 2 गिलास डालें या फिर उतना डालें जितना आपको पतली रखनी है। ये देखिए जी, फिर हमारी 5-7 मिनट के लिए हमने ढक दिया था और उसके बाद ये हमारा जो है दाल तकरीबन गल चुकी थी क्योंकि मैंने भिगो के पहले से रखी हुई थी। और अब हम तैयारी करते हैं तड़के की। तड़के के लिए जी ये यहाँ पर घी गर्म हो चुका था। इस पर आप ज़ीरा डालना चाहिए तो ज़ीरा भी डाल सकते हैं। मेरी बच्चियों को पसंद नहीं है इसलिए मैंने नहीं डाला। यहाँ पे मैंने डाला है जी अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा मोटा रखा था। यहाँ पे भी मैंने डाले हैं बारीक कटे हुए प्याज। इसको भी हम अच्छी तरह से ब्राउन कर लेंगे। बहुत ब्राउन नहीं करेंगे क्योंकि मेरी बेटियाँ बिल्कुल ब्राउन नहीं खाती। आपकी मर्ज़ी है, आपकी अपनी चॉइस है, आप करना चाहें तो। ये देखिए जी, मैं इतना ही रखूँगी। मेरा जो मैंने अलग से मसाला बनाया था वो तड़के के लिए वो तैयार हो गया और ये मैंने इसके अंदर डाल दिया। और ये देखिए जी, ज़बरदस्त किस्म की दाल तैयार हो गई है। आपकी अपनी मर्ज़ी, आप इसको पतला रखना चाहें या थोड़ा थिक, आपकी अपनी मर्ज़ी। चलें जी, फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।